हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो अभी हम फिर से आ गए हैं वही सेम जगह। मेरा आने का आज का पर्पस ये था ना, हमें कुछ काम था सिविल लाइन से। तो सुहेल घर से निकल रहे थे, वो मॉर्निंग में ही निकलते हैं, तो हमें लगा कि हम उनके साथ आ जाते हैं। फुफ्फू के घर पे थोड़ी देर वेट कर लेंगे क्योंकि मार्केट खुलेगी वो 10 साढ़े 10 के बाद ही खुलेगी। तो तब तक हम फुफ्फू के घर पे वेट कर लेंगे, फिर उसके बाद हम अपना काम कर लेंगे, फिर जाएंगे। तो अभी फुफ्फू ने मतलब सुबह मॉर्निंग में हम आए थे 9 बजे, साढ़े 9 बजे हम आ गए थे यहाँ पे। अभी बज रहे हैं 12। तो अभी जो है ना, हम और हया जा रहे हैं। वो बाहर जो भी काम करना है हम हया को लेके जाएंगे, वो कर लेंगे। और फुफ्फू ने कहा था कि वो 3 बजे तक आएंगी, तो तुम जाना मत, हम तुम्हें ड्रॉप कर देंगे क्योंकि उनको उधर साइड काम है। तो हम वेट करेंगे उनका और फिर उन्हीं के साथ जाएंगे। ये अब आप कुछ बोलेंगी। अभी हम जा रहे हैं हया का बाल बनाने, तो चलिए बाल बनाते हैं और फिर काम कर लेते हैं, अदरवाइज़ बहुत देर हो जाएगी। फिर क्या कर रही हो? तो फिर काम में भी फिर डिले हो जाएगा। और हाँ, सबसे इम्पॉर्टेंट बात हम आपको बता दें कि वो जो क्रिम्पर था मेरा जो नहीं बना था, और उस अंकल ने मना कर दिया था बनाने के लिए, वो जो है ना मेरा बन गया है। और किसने बनाया है? सुहेल ने बनाया है। सुहेल ने कहा कि तुम लोग हमें एकदम फॉर ग्रांटेड ले लेते हो, तुम लोगों को पता नहीं है हम बना लेते हैं। और हमने सुहेल को बताया पूरा इंसिडेंट कि उन्होंने ऐसा ऐसा बोला। सुहेल को गुस्सा आ गया। सुहेल बोले कहाँ है क्रिम्पर, लेकर आओ। हम लेकर आए, उन्हें दिए, उन्होंने खोला और पता है क्या था, कोई प्रॉब्लम नहीं था उसमें नीचे से एक वायर जो है वो किसी चीज़ में रॉड में मतलब अटैच रहता है, तो वहाँ से एक वायर निकल गया था, बस उस वायर को ज्वाइन करना था। तो सुहेल ने उस वायर को ज्वाइन कर दिया और मेरा क्रिम्पर रेडी हो गया। देखा, इतने नखरे वाले होते हैं शॉप वाले, आखिर पे करते हैं हम उन्हें, फिर भी नहीं लिया उन्होंने। ऐसे बोले जैसे 5 रुपये दे रहे है ना। एनीवेज मेरा काम हो गया है और अब आगे से कोई भी काम होगा तो पहले हम सुहेल से चेक करवाएंगे, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। चलिए पहले हया का बाल बनाते हैं, फिर उसके बाद चलते हैं बाहर, काम करके आते हैं, फिर उसके बाद देखते हैं क्या होता है। आज का व्लॉग मतलब हम ट्राई करेंगे। कुछ अच्छा, अभी कुछ दिनों से मेरा रेगुलर व्लॉग चल रहा है ना हया? वाह, हम देखेंगे सारा ब्लॉग देखेंगे। नहीं देखोगी तो मुंह ना तोड़ देंगे तुम्हारा। ये भी बात है। हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। अरे कौन है ये कौन है? ये कौन है? कैसे देख रही है हया? कौन है ये? ये बच्ची कौन है? ये बच्ची कौन है? ये हया की भतीजी है ना हया? हया की भतीजी। मेरा हिजाब देखो कैसे गोल सोल। कोई बात नहीं, चलता है, अपन को कोई प्रॉब्लम नहीं है। बहुत क्यूट है ये। हाँ, याशी हंसाओ जैसे अभी हंस रही थी हया। वो हया डांस करेगी ना। वो देखो हंस रही है। अरे चलो करो फिर से। हया का डांस देखिए, इसकी हंसी देखिए। थक गई तुम्हारी। चलो बाय कर लो, बाय बाय गाइस। इसका नाम बताओ क्या? कितनी मोटी लग रही है। वो जो बच्ची थी ना, हया कह रही है कि वो बच्ची हया को पड़ी है। हया को पड़ी है या नहीं पड़ी है आप कमेंट करिएगा। हया लगेगी फुफ्फू, हया की वो भतीजी है, बहुत क्यूट सी थी यार। उसका भाई भी है। हाँ, उसका भाई भी है। हाँ उसका तो भाई तो है ही है, जैसे तुम्हारी बहन है वैसे उसका भी भाई है। मेरी बहन की थोड़ी। हाँ, तो हम ये कह रहे थे कि अब हम रेगुलर व्लॉगिंग ट्राई कर रहे हैं। ट्राई क्या कर रहे हैं, अब हम व्लॉग मतलब निकालने की कोशिश कर रहे हैं और वो हमसे हो भी रहा है माशाल्लाह। बस आप लोग ऐसे ही देखते रहिए, शेयर करते रहिए, सब्सक्राइब करते लिए।
करते रहिए, मेरे लिए इससे बड़ी चीज़ क्या हो लाइक तो सकती है। सबसे ज्यादा और नहीं करता है कोई, है यार, नहीं करता है। बोलो, इतने सारे लोग देखते हैं, कोई लाइक नहीं करता है। बोलो कि लाइक, वीडियो प्ले हो फटाक से पहले लाइक करिए, उसके बाद वीडियो कंटिन्यू करिए, है ना। सब्सक्राइब भी। सब्सक्राइब। चलिए इनका बाल बनाते हैं। तो हम लोग की 1 मिलियन फैमिली हो जाएगी। ओह, इतने बड़े ड्रीम है। 1 मिलियन, अभी 1000 नहीं हुए, 500 नहीं हुए। के हो रहा है 1K हो गया है मेरा। जो मेरा मेन चैनल, मतलब जो मेरा फर्स्ट चैनल है जिससे हमने शुरुआत की थी, जिसके थ्रू हमें यूट्यूब के बारे में पता चला था, वो है तान्याज़ मेकओवर। आप इन सब्सक्राइबर्स में से जिन्होंने नहीं किया है ना, आप प्लीज़ उससे जाकर करिए। और बस चलो बाल बनाए। तो वही तो हम ही कह रहे हैं हाया डांडिया खेलने गई थी। हाया की डांडिया देखिए कितनी प्यारी लग रही है ना, ये वाली। और हाँ, ये छोटी सी है, छोटी डांडिया। हमको ये बड़ा क्यूट लग रहा था, हम ये ले जाएंगे, ठीक है। और वो वाली ग्रीन वाली, और वो दोनों दिखाओ जो सजी हुई है। ये देखिए, अगर हाया की डांडिया खेलने वाली क्लिप हमें मिल गई ना तो हम इसमें ऐड करेंगे। बहुत क्यूट लग रही थी, इतना अच्छा लग रहा था, हम आपको क्या बताएं, क्या ही बताएं, है ना हाया, तुम क्यूट लग रही थी। वैसे हाया का एग्ज़ाम चल रहा है ना, तो वो आ गई जल्दी। तो अभी हम आपको इंट्रोड्यूस कराते हैं किससे, हाया? हिफ्जा के भाई से। यस, ये है हिफ्जा का भाई। जैसे हिफ्जा क्यूट सी है, वैसे भाई भी क्यूट सा है। हेलो हाथ नहीं लगता, हाथ जैसे एकदम प्रो साइकिल उड़ा के क्या क्या बोल रहे थे? साइकिल उड़ा के बुई। कुछ तो अपना इसने वो कोई रॉकिंग सा डायलॉग मारा है अभी। क्यों? इधर आओ, इधर आओ। क्यों नहीं छूने देते, क्यों नहीं छूने देते अपनी बहन को? हाँ उनकी वीडियो बनाई यार, चलो तुम कॉम्ब लेके आओ यार, बाल बनाए, देर हो रही है, 12 बज गए। रोड पे भी इनका डांस चालू है, दाएं लगे बाएं लगे। कौन सा है? ये जो अंकल है ना, ये जो इन्होंने टोपी लगाया है, तो ओफो इतनी आवाज़ आ रही है। हाया बोल रही है पंडित जवाहरलाल नेहरू। क्या 4 नवंबर है यार? नहीं, कुछ हमें याद चिल्ड्रन डे कब होता है? हमें कुछ नहीं पता। 14 नवंबर चिल्ड्रन डे होता है। नहीं बोला। यहाँ पे काम चल रहा है, पेड़ों को सेट किया जा रहा है। हाँ है। अच्छा, बाहर मेरे फ़ोन में कितनी अच्छी वीडियो बनती है, और लेकिन जहाँ पे मतलब अच्छी लाइटनिंग हो तो, और घर पे तो एकदम ऐसे डल सी बनती है, क्योंकि रोशनी कम होती है शायद, इसीलिए। हाँ, यही प्रॉब्लम होगा। कैमरा तो अच्छा है, कैमरा तो अच्छा है। ये देखिए रिलायंस मॉल यहाँ पे खुल गया है, बीबी को रिलायंस वालों ने खरीद लिया। मेरे लिए ना ये जो स्टॉल है, और इससे पहले भी जो हम स्टॉल्स यूज़ करते थे, वो यहाँ बेबीज का ही होता था। बहुत ही अच्छे होते और मेरे लिए इजी होता था, बस ऐसे लपेटना, ज़्यादा चौड़ा नहीं होता था, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होता था। और जब से ये बंद हो गया है, हमें लेना था, हमें बड़ी प्रॉब्लम हुई लेने के लिए यहाँ से। अब पता नहीं यहाँ पे ये चीज़ें अवेलेबल होंगी कि नहीं। कहाँ लगी है, कहाँ लगी? ये जो गोल वाला फ्रूट है ना, ये गिरा इस पेड़ से। हाया को बड़ी तेज लग गई यार। बेचारी। कोई बात नहीं आया। जल्दी खोलो, बहुत तेज गर्मी लग रही। बहुत जीनियस बन रही थी ना। पकड़ो इसे, हम दूसरी चाबी ही डाल। तुमने डाला है हाया? ये याशी की ड्राइंग है।
ये साइन क्या है तुम्हारी? है ये क्या है? साइन है? अनंता ऐसे लिखती हो? ये शॉर्ट फॉर्म। ओ माय गॉड, कैसे ये शॉर्ट फॉर्म है? अच्छा ठीक है, तुम्हारा कोड वर्ड है। ओके नाइस, नाइस आया। दो मेरी स्लीपर, मेरी है की लड़ाई हो चुकी है। तो फिर उसके बाद हम घर आ गए थे और हमने व्लॉग की एंडिंग नहीं ली थी। अभी हो गया है नेक्स्ट डे, तो वो व्लॉग हम यहीं पे एंड करते हैं। ये व्लॉग यहीं पे हम एंड करते हैं। होप आपको पसंद आया हो। अगर पसंद आया तो डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल। थैंक यू, बाय बाय। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, नेक्स्ट वीडियो भी शायद मेरी जो होगी वो फूफू के घर की ही होगी। और क्यों होगी वो आप उस व्लॉग में देखिएगा। बाय।